हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि सैमसंग गैलेक्सी A15 5G फ़ोन में आप लोग साउंड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक सैमसंग गैलेक्सी A15 5G फ़ोन है और इस फ़ोन में जो आपको साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, अगर आपके फ़ोन में किसी का कॉल आ रहा है तब भी साउंड नहीं हो रहा है, मैसेजेस का साउंड भी नहीं आ रहा है, उसके बाद यहाँ पर मतलब आपका जो साउंड है वो टोटली बंद हो चुका है, म्यूज़िक वगैरह प्ले करने से कुछ भी साउंड नहीं आते हैं, आपका जो स्पीकर है वो टोटली बंद हो चुका है। तो कैसे आप लोग कुछ इस तरीके का साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो गाइस। तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस एक्सेसिबिलिटी का। तो इस एक्सेसिबिलिटी के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस हियरिंग एनहेंसमेंट्स का। तो इस हियरिंग एनहेंसमेंट्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा म्यूट ऑल साउंड्स का। तो अगर आपके फ़ोन में जो ये म्यूट ऑल साउंड्स का ऑप्शन है ये ऑन रहेगा तो आपके फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। तो अगर आप लोग म्यूट ऑल साउंड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं टर्न ऑफ ऑल साउंड ऑन योर फ़ोन इंक्लूडिंग कॉल्स अलर्ट्स मीडिया, मतलब मूवीज़ का साउंड भी नहीं आएगा, म्यूज़िक का साउंड इंक्लूडिंग कॉल्स वगैरह किसी भी साउंड को आप लोग सुन नहीं पाओगे, बंद हो जाएगा आपका स्पीकर। म्यूट ऑल साउंड्स। तो अगर आपको साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करना है इस ऑप्शन को बंद कर रहा है, बंद करते ही ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने सैमसंग गैलेक्सी A15 5G फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।